5 ऐसे जानवर जो इंसानों की तरह करते हैं नकल, और लास्ट वाला तो काफी मजेदार है। 1 बॉटल नोज्ड डॉल्फिन। यह अत्यधिक बुद्धिमान और मिलनसार होती है। यह मछली न केवल इंसानों की तरह सहानुभूति दिखाती है बल्कि समस्या समाधान क्षमताओं का भी प्रदर्शन करती है। 2 चिंपैंजी। इंसानों की ही तरह चिंपांजी भी औजारों का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा तरह तरह की आवाजों और इशारों के माध्यम से एक दूसरे से बातचीत तक करते हैं। 3 हाथी। एक बेहद बुद्धिमान और भावनात्मक रूप से संवेदनशील जानवर है। इंसानों की तरह यह भी दुख, करुणा और समस्या समाधान जैसे व्यवहार दिखाते हैं। 4 कौवा। कौवों का दिमाग बहुत तेज चलता है। यह पक्षी पहेलियां सुलझा सकता है, उपकरणों का उपयोग कर सकता है